भैया ये लो दारू। अबे कहाँ रह गया था? चल जल्दी इसको पिलाए, नहीं तो साला मर जाएगा खांसते खांसते। अबे साले। अरे अंकल, ये तुमको बांध के कौन रखा है? अरे बेटा हमारा लड़का बांध के रखे हमको। अबे साला विकास तो चूतिया है का? साला इससे बाप को कौन बांध के रखता है? साला एकदम से दिमाग नहीं है तुमको। अरे भाई क्या कर दियो यार, रस्सी का है खोल दियो, अब इनको पकड़ना मुश्किल हो जाएगा। अरे देवा, जल्दी से पकड़वा लो इनको वरना उड़ जाएंगे। ये कैसे हो गया? अरे नहीं यार, साला तुमको जरूरी था रस्सी खोलने का। अबे तू चिंता मत कर, मैं तेरे पापा को पकड़ के ही रहूंगा। अब जवन हम बताए रहे वही करना है। चुपके से अपन लोग गोल पकड़ेंगे और कुछ हो जाए छोड़ना नहीं है। कौन है वो, कौन है वो, कहाँ से वो आया? चलो भाई। अबे साले। पापा बाहर उसाला। अबे वो सब छोड़, पहले ही बताओ हमारे जेब से बीड़ी बंडल कौन गायब की? अरे वही तो हम तुमका बता रही, तुम्हारा बीड़ी बंडल वही चुराया है साला, वो बाहर मरा जा रहा है खांसते खांसते। वो देखिए डॉक्टर साहब कैसे खांस रहा है। इसकी माँ का। देखा डॉक्टर साहब, ऐसे ही खांसता रहता है दिन भर, इसका खांसी किसी तरह से ठीक कर दीजिए। अबे तू टेंशन मत ले, आज साले को ऐसा इंजेक्शन लगाऊंगा कि जिंदगी भर के लिए खांसी चला जाएगा। तुम इसका पैर पकड़ो। साला तुमको पता था इतना खतरनाक खांसी है तो इसको बांध कर रखना चाहिए था। और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी है। अबे साले। अबे ऑटो के आगे काहे कूद रहा है, मरना है का? अरे नहीं भैया, हमको तो हॉस्पिटल जाना है, ऑटो ढूंढ रहे थे। अबे तो ऑटो ढूंढ रहे थे तो ऑटो में बैठो, चलो छोड़ देते हैं हॉस्पिटल। अरे यार वहाँ ऊपर कहाँ पहुँच गए, नीचे बैठो यार। अरे महाराज, ऑटो में बैठना है, नीचे नहीं बैठना है। और अभी तो रुको। अरे यार तुम हो एकदम से चूते यार, तुमको सीट पर बैठने कह रहे हैं, तुम वहाँ मरे जा रहे हो। सीट पर बैठ लो भैया। अरे महाराज, ये ड्राइवर सीट है, तुमको पीछे बैठना है। तुम ही सवाल लो, हम पीछे बैठ जाते हैं। जब पीछे बैठो। क्या यार ड्रामा फैलाए हो, हमको लेट हो रहा है, इसको भगाओ जल्दी से। ये भगवान क्या जुल्म है। सारी
वो देखिए डॉक्टर साहब कैसे खांस रहा है। जैसा कि आपने बताया था मैंने उसको बांध के रखा है। आप किसी तरह से सुई लगा दीजिए बस। अबे तू टेंशन मत ले, इस बार तो साले को सुई लगा कर रहूंगा। ये मेरे साथ कंपाउंडर है ना, ऐसे ऐसे मरीज को रोज पकड़ता है। चलो भाई। अबे कंपाउंडर पकड़ इसको। हट हट हट। अबे कंपाउंडर पकड़ इसको। साला तुम कौन बात के कंपाउंडर हो, पकड़ो उसको। और अभी तो रुको। डॉक्टर साहब